ओह, क्या था वहाँ पे? ओ नहीं ठीक नहीं है मेरे ख्याल से ना। कुछ भागा भी नहीं जानवर मुझे लग रहा कुछ है। अगर जानवर वो जानवर मुझे भागा है ना और अभी हम इतने दूर भी नहीं गए हैं। आज से आज हम कह रहे हैं 100-150 फुट। यहाँ पे किसी जानवर ने पकड़ा। गाइस ये देखिए आवाज बिल्कुल नहीं। ये देखिए गाइस, ये देखिए, ये देखिए गुफा, ये देखिए गाइस। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे गाइस। मैं भी अच्छा हूँ गाइस। यहाँ पे मैं आया हूँ, टाइगर ने एक गाय मार दी है, ठीक है। और गाय को वो खींच के ले गया, यहीं से ले गया। रोड के किनारे से गाय पकड़ी उसने। ये दिखा, रोड दिखा दे, बिल्कुल रोड के पास से। और वो शिकार के अंदर खींच के वो ले गया है, ठीक है। और इस घटना को 3 दिन हो चुके हैं। तो इधर को अंदर को वो लेके गया टाइगर। और ये जो जगह है ना, ये जगह यहाँ से पड़ता है अपना धनासी है एक जगह, धनासी के पास ये जगह है, ठीक है। और उसका जंगल है, आगे कोई गांव वगैरह नहीं है, ऐसी है सारा। तो हम लोग चलते हैं गाइस आगे और देखते हैं, अगर एक बार मिलते हैं। और गाइस यहाँ मच्छर तंग कर रहे हैं थोड़े से। और एक बार मैं देखूँगा, घुमा के दिखा दो एक बार जरा। ये देखिए गाइस कितना वो है। और ये यहाँ बांस वगैरह लगी हुई है, ठीक है, बिल्कुल रोड के पास है ये फॉरेस्ट। और पिछले ब्लॉग में तो आपने देखा ही था कि हम लेपर्ड को सिर्फ गए थे, जहाँ पे मतलब बहुत ज़्यादा डर गए थे हम। तो हम जा रहे हैं आगे और पूरी तैयारी से हम लोग आए हैं। तो आगे चलते हैं लाल, है ना भाई। देखते हैं। और मैं आज मैं एक यहाँ का लोकल बंदी लेके आया हूँ, ठीक है। तो वो कैमरे में आने के लिए मना कर रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग जा रहे हैं भाई। अंधेरा देखो एक बार, अंधेरा देख लो इधर कितना घना है। यहाँ पे आइटम होते रहते हैं, यहाँ पे अटैक टाइगर के होते रहते हैं। अच्छा, तो फिर यहाँ फॉरेस्ट वाले कुछ करते नहीं है, जैसे मतलब मुआवजा या कुछ देना? वो पता नहीं, सरकारी काम है, यहाँ क्या मिलता है। तो ठीक है गाइस, चलते हैं आगे। गाइस ये देखिए, आ जाइए कोई बात नहीं, आ जाइए। टाइगर अभी होगा 3 दिन पुराना अगर शिकार है, तो अभी टाइगर यहाँ बैठा नहीं होगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे देखो, ये सब इनके गाय चालकों के जो है सब पैरों के निशान है, ठीक है। तो देखिए, और रोड की आवाज़ भी आपको आई रही होगी। और गाइस यहाँ मकड़ी के जाले बहुत हैं टाइगर। और थोड़ी सी अजीब सी स्मेल भी यहाँ पे अलग सी आ रही है। तो मैं आइए डरिए मत, आइए डरिए मत। मैं तो बंदे डर रहे हैं। कांटे हैं जरा संभाल के आना। नहीं कांटे नहीं है, बांस के वो है। ये कौन से जानवर का माल है? ये हिरन वगैरह का माल है ना? हाँ। ये देखिए हिरन का ही है ये हिरन का माल है ना ये देखो भाई, देखो की बात है। ये हिरन है, चीतल, पाकिंग डियर उसका है। और यहाँ पर हाथी की मूवमेंट भी बहुत ज़्यादा रहती है, ठीक है। ये हाथी तोड़ रखे हैं यहाँ पे सारा। हाँ, जिस तरफ को निकलते हैं वो सारा तो नस करते रहते हैं। हमारे गांव में भी यही होता है, ठीक है। बड़े बड़े पेड़ उखाड़ देते हैं वो रहने वाला। डंडा वगैरह ले लेते हैं कुछ, ये डंडा उठा लेते हैं अपने। झाड़ियाँ थोड़ी तंग कर रही हैं और आवाज़ करते जा रहे हैं गाइस, ताकि अगर कोई जानवर हो पास में तो वो दूर भाग जाए। शीट गाइस, क्या था वहाँ पे? ओ कुछ था वहाँ पे, भी जानवर था वहाँ पे। ओ माय गॉड,
हाँ ये ना कुछ गाइस, कोई चीज वो जानवर भागा वहां से, जैसे मैंने हल्ला किया है यहाँ से निकला। ओहो, जहाँ आगे जाने के लिए रास्ता ही नहीं दिखा। अरे एक बार आगे दिखा ना। अभी जानवर का जो आया है इस साइड से आया है ना, इस साइड से निकला। आवाज इस साइड से आई है गाइस, और ऊपर को भागा कोई जानवर, और आगे झाड़ी डेंस काफी ज्यादा हो रही है। जरा दिखाना एक बार। मुझे लगता है जाना ठीक नहीं है ना, है निकल नहीं पाएंगे। निकल नहीं पाएंगे ना, बहुत ज्यादा खतरनाक। नहीं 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 ठीक नहीं है मेरे ख्याल से ना, कुछ भागा भी नहीं जाएगा। जानवर मुझे लग रहा कुछ है, अगर जानवर वो भागा है तो है ना। कुछ आवाजें आ नहीं रही क्या, अजीब सी आवाजें आ रही हैं हैं? ये चिड़िया ही बोलने लग गई हैं। लगता है कुछ हो सकता है यहाँ। हाँ बताइए, आप तो लोकल है यहाँ के, क्या करना है, आगे जाना है, क्या करना है? जैसे आवाजें आती हैं पक्षी वो भागते हैं जानवर, तो दिक्कत आ ये जाएगी। जानवर जो यहाँ से भागा है, एक साइड इस साइड आइए जरा, कैमरा सामने रखना। अगर वो जानवर कैसे हो जाए, तो लेपर्ड है या क्या है, या टाइगर है ना? हुर्र। नहीं नहीं आगे नहीं जा पाएंगे, बहुत नहीं जा पाएंगे आगे। मुश्किल है गाइस, जाने की बिल्कुल रास्ता नहीं है, और अंदर इतना जाना भी खतरनाक हो सकता है मुझे लग रहा है, तो ना आगे से देख लो, कोई और रास्ता देख लो। और वैसे एक बार देख लेते हैं। मुझे वो जानवर वो जो भागा है ना, और अभी हम इतने दूर भी नहीं गए हैं, रास्ते में हम कह रहे हैं 100-150 फुटी सड़क से आगे आए हैं। 300-400 फुट दूर है, 500। ये जो जगह होती है ना, अगर ये टाइगर के आराम करने की जगह होती है। झाड़ियाँ। हाँ ये देखिए, एक बार दिखा दो आगे। ये टाइगर की ना आराम करने की ऐसी जगह होती है, वो टाइगर आराम करता है ऐसी झाड़ियों में छिपके, क्योंकि उसको छिपके रहना पसंद होता है टाइगर को। तो टाइगर तो फिर आपने देखा होगा या? कई बार, बहुत बार देखी। अच्छा, कभी अटैक वगैरह किया उसने? नहीं, दूर से ही देखा बहुत बार। हाँ अच्छा, कभी पास नहीं, मतलब दूर से देखा था? दूर से ही दिखा है। हाँ। तो यहाँ पे मतलब लोग आते रहते हैं ना, भैंस वगैरह, हाँ गाय भैंस लेके। गाय भैंस पक्का। ओहो, ये रास्ता है, और ये पैरों के निशान भी हैं। ये देखो, ये देखो, ये हिरण के, ये देखो मल हिरन का। हिरण का मल पड़ा है यहाँ पे। भाई ये देखिए, ये देखिए, ये निशान है। अगर यहाँ टाइगर के भी अगर पैरों के निशान होंगे ना, तो वो गायब हो जाएंगे। रेतीली जगह है और दूसरे जानवर की मूवमेंट ज्यादा है। थोड़ा आगे चलते हैं बस, है ना, थोड़ा आगे चलते हैं, मिलता है ठीक है। ये देखिए, ये सब जानवरों के निशान है, ये जानवरों के निशान है। एक बार आप कैमरा आगे करके रखें दोस्तों। ये जो इस वक्त जो हम वो क्या है, गुफा है क्या वो? है? एक मिनट, मुझे पकड़ना जरा कैमरा। गाइस, गुफा है वो। रुको एक मिनट, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। डंडा पकड़ना आप जरा, अब यहीं रहना, आप मेरे साथ मत आना। गाइस, गुफा है ये शायद। गाइस वाकई में गाइस गुफा है ये, और बिल्कुल पास में जाएंगे नहीं। गाइस ये देखिए, ये देखिए गाइस, ये देखिए, ये देखिए, ये गुफा, ये देखिए, वो देखिए।
ये देखिए गाइस, ये गुफा है। ये एक बार मैं आपको दिखाता हूँ, क्लियर आवाज बिल्कुल निकलनी है। आप वहीं पे खड़े रहना गाइस। ये देखिए गाइस, एक मिनट, हौले हौले। ये देखो, ये यहाँ पे किसी जानवर ने वो करा है गाइस। ये देखिए आवाज बिल्कुल नहीं। ये देखिए गाइस, ये देखिए, ये देखिए गुफा, ये देखिए, ये देखिए गाइस। तो गाइस वापिस जाना ठीक है यहाँ से, ठीक है। चलो चलो धीरे धीरे चलो, निकलो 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 निकलो। शायद वो अंदर ही बैठा हो गाइस। यहाँ से निकलना ही फायदेमंद है। आगे आगे गुफा बनी हुई है, तो हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं, ठीक है। ये देखिए गाइस, ये टाइगर की टेरिटरी है, टाइगर की, लेपर्ड की नहीं है, टाइगर की है। और यहाँ पूरी मूवमेंट है। उस वक्त वो मेरे ख्याल से उस गुफा के अंदर भी है, ठीक है। वो अंकल वो जा रहे हैं अंकल, वो देखिए वो जा रहे हैं अंकल। गाइस यहाँ से निकलना है, तो गाइस पसीना आ गया गुफा देखते देखते, हालत खराब हुई। बहुत ही ज़्यादा वो थी, उसमें गुफा दिख रही थी। तो गाइस यहाँ से निकलते हैं जल्दी से, ठीक है। और मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में। वो गांव वाला आदमी तो आगे भाग गया है, तो ठीक है गाइस, मैं रह गया वहीं पे। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। हाँ, सब अपना ख्याल रखना और मेरे लिए दुआ करना कि हमेशा ऐसी शूट करते रहूँ और कभी कोई मुसीबत ना आए। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं, बाय बाय। बॉल भी नहीं हो रहा है डर के मारे।